खांसते छींकते पेशाब निकल जाता है। बढ़ती उम्र के साथ साथ पेल्विक फ्लोर के मसल्स कमजोर हो जाते हैं, इसकी इलास्टिसिटी आपके जो मसाने की वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से आपको अक्सर छींकते खांसते सीढ़ियां चढ़ते पेशाब निकल जाता है, जिसकी वजह से पाकी को हासिल करना मुश्किल हो जाता है। अगर आपके साथ ये मसला है, इसको ठीक करने के लिए आपको चाहिए ये कि पेल्विक फ्लोर की एक्सरसाइज आपकी रूटीन में लाजमी। इसको ठीक रखने के लिए आपने क्या करना है, इस पोजीशन में बैठ जाना है आराम से, कोई मुश्किल एक्सरसाइज नहीं है, बड़ी इजी है। आपने दोनों पांव को ऐसे साथ जोड़, अगर तो आप इस तरह इसको पकड़ सकते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी आपकी बेहतर है तो ठीक है, नहीं पकड़ सकते अपने हाथों को ऐसे पीछे रख। अब आपने अपने घुटनों को इस तरह फोल्ड करना है, बंद करना है, फोल्ड करना है। इस पोजीशन में आपने 1 मिनट के लिए सारे दिन में इसको मूव करना है। इससे होगा ये कि पेल्विक फ्लोर के मसल्स स्ट्रेच होंगे और आपके लिए जो बार बार आपका पेशाब लीक हो जाता है बेहतरी की तरफ आए। 1 मिनट करने के बाद आपने अपने हाथों को इस तरह से पांव पकड़ लेना है। अब आपने इस पोजीशन में रॉक करना है, मूव करना है, हिलना है खुद, ताकि नीचे जो आपके मसल्स हैं वो प्रॉपर एंगल से, हर एंगल से स्ट्रेच हो, रिलैक्स हो, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी बेहतरी की तरफ आए। 1 मिनट के लिए इस वर्जिश। लास्ट एक्सरसाइज, सबसे पावरफुल एक्सरसाइज ये है कि आपने किसी किस्म के तौलिए को लेके रोल कर लेना। ये मैंने तौलिया फोल्ड किया, अब इसको आपने ऐसे रख कर इस तरह इसके ऊपर बैठ जाना है, ये ऐसे। इसको रखने का फायदा ये होगा कि आपका क्यों मिलता है बॉडी को, यहाँ के मसल्स की अवेयरनेस दिमाग के साथ बेहतर हो। वर्जिश ये है कि आपने सिर्फ सोचना है कि आप पेशाब कर रहे हैं और करते करते उसको रोक रहे हैं। इसको समझें, पेशाब कर रहे हैं, करते करते आप उस पेशाब को रोकेंगे। जब रोकने की कोशिश करेंगे तो आप महसूस करेंगे कि यहां आपको एकदम ऐसे टाइटनेस महसूस हो। ये आपके पेल्विक फ्लोर के मसल्स हैं। इस टाइटनेस को आपने रोक के रखना है और 5 सेकंड तक रोक के रखना है, फिर ढीला छोड़ देना है। ये बाथरूम में नहीं आप वर्जिश कर रहे हैं, ना तो आप पेशाब कर रहे हैं, बस सोच रहे हैं, दिमाग से सोचते हैं, उस जगह पे सिग्नल जाता है और पट्टा टाइट हो जाता है। 5 सेकंड के लिए रोक के रखेंगे उस मसल्स को, आपको महसूस होगा कि आपके नीचे कुछ चीज हिल रही है, टाइट हो रही है। उसके बाद ढीला छोड़ देंगे और आपने तकरीबन दिन में 5-7 मिनट के लिए 5-5 सेकंड करके इस एक्सरसाइज को लाजमी करना है। यानी कि 5-7 मिनट का टाइम रखें, उसमें 5 सेकंड किया, फिर ढीला छोड़ दिया, फिर थोड़ी देर बाद 5 सेकंड किया, फिर ढीला छोड़ दिया। इसमें काउंटिंग नहीं आपकी मैटर करती कि आप कितनी गिनती कर रहे हैं। टाइमिंग 5-7 मिनट आप करें ताकि आपको ज़हन पे बोझ भी ना हो, बर्डन भी ना हो और आप आराम से इस एक्सरसाइज को कर सकें। पेल्विक फ्लोर के मसल्स आपके मजबूत होंगे तो खांसते छींकते आपका पेशाब नहीं निकलेगा। करते वक्त गलती ये नहीं करनी कि हिप टाइट करना है, हिप टाइट नहीं करना, बिल्कुल आराम से कर सकते हैं, किसी भी टाइम कर सकते हैं, बैठ के कर सकते हैं, कुर्सी पे लेट के कर सकते हैं, किसी भी एंगल में इस वर्जिश को कर सकते हैं। लेकिन आपने सारे दिन में इस वर्जिश को अपनी रूटीन का हिस्सा लाजमी बनाएं। बहुत ही पावरफुल एक्सरसाइज है। पेल्विक फ्लोर के मसल्स का डायरेक्ट लिंक होता है, अक्सर पेशेंट में देखा गया कि आपकी एंजाइटी, डिप्रेशन के साथ। कोशिश करें कि अपने पेल्विक फ्लोर के मसल्स को मजबूत बनाएं, आसान वर्जिशें रोजाना अपनाएं, इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा।